गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। टुडे विल डिस्कस एनसीईआरटी न्यूमेरिकल ऑफ क्लास 12 फिजिक्स। नाउ नेक्स्ट न्यूमेरिकल्स ऑफ एनसीईआरटी न्यूमेरिकल्स ऑफ क्लास 12 फिजिक्स इज रीडिंग द स्टेटमेंट। ए रेगुलर हेक्सागोन ऑफ साइड 10 सेंटीमीटर्स हैज ए चार्ज ऑफ 5 माइक्रो कूलम्ब एट ईच ऑफ इट्स वर्टिसेस। कैलकुलेट द पोटेंशियल एट द सेंटर ऑफ द हेक्सागोन। कि एक रेगुलर हेक्सागोन है, सॉल्यूशन ऑफ दिस न्यूमेरिकल्स, एक रेगुलर हेक्सागोन है, दिस इज हेक्सागोन। हेक्सागोन मींस इट हैज 6 साइड्स। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। इट इज ए रेगुलर हेक्सागोन ऑफ साइड्स 10 सेंटीमीटर्स। Each side has 10 centimeters and has a charge of 5 microcoulomb. This is vertices. Vertices A, B, C, D, E, F. This is the 6 vertices. Each has charge 5 microcoulomb. 5 microcoulomb. This is 5 microcoulomb. This is 5 microcoulomb. And 5 microcoulomb. Last is 5 microcoulomb. Sides is 10 centimeter. Now, who is the center of the origin of the regular hexagons and meeting the point A, point B, point C, point D, point E. This is point O. You have to calculate the potential at the point O due to the charge A, B, C, D, E, F. Where OAB is also equivalent to OBC. This is also equivalent to the equilateral triangles or equilateral triangles. Next, the sides of is 10 centimeters. Change in meters in SI system. 10 into 10 की power minus 2. Where 10 की power minus 1 meter. 10 की power minus 1 meters. And charge is always equal 5 microcoulomb. 5 microcoulombs. Now calculate the potentials at the point O, at the center of the hexagons. You will find the potential due to point A is the total potential V dash equal to 6B. Means 6 faces, 6 sides, 6 vertices have charges. Then total potential is V dash equal to 6V, where V dash equal to 6 into my V is 1 upon 4 pi epsilon naught Q upon OA. Means OA equal to OB, OB equal to OC, OC equal to OD. These quantities also equals OE equal to OF. This is always equal distance from the center O. Now solve this numerical. V dash equal to 6 into me 1 upon 4 pi epsilon naught equal to 1 into 9 into me 10 की power 9. Charge is 5 microcoulomb. This is discuss micro, millimeter, micrometer, picofarad. Also discuss in the 11th video of 1C or 1B. 5 into me 10 की power minus 6 coulomb. Now solve this numerical. So V dash is equal to 9, 6 ja, 6, 5 ja, 30, 39 ja, 27, 270 into me 10 ki power 9 me se minus 6 cancel out, to 10 ki power 3. This is V dash equal to 27 into me 10 ki power 4. Yeah, in terms of point of find karna hai, to V dash is equal to 27 divided by 10 into my 10 power 4 multiply by 10, and potential is V dash equal to 2.7 into my 10 key power 5 volt. This is the potentials at the center of the hexagons. Please note down this numericals. Now discuss the next numericals.
ए स्फेरिकल कंडक्टर ऑफ रेडियस 12 सेंटीमीटर हैज ए चार्ज ऑफ 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 7 कूलम डिस्ट्रीब्यूटेड यूनिफॉर्मली ऑन इट्स सरफेस. व्हाट इज द फील्ड पॉइंट ए इनसाइड द स्फीयर, पॉइंट बी आउटसाइड द स्फीयर, पॉइंट सी एट ए पॉइंट 18 सेंटीमीटर फ्रॉम द सेंटर ऑफ द स्फीयर. सॉल्यूशन ऑफ द स्टेटमेंट इज फर्स्ट ऑफ ऑल गिवन वैल्यूज इन द स्टेटमेंट राइट इन द सॉल्यूशंस. इफ रेडियस ऑफ द स्फीयर इज स्फेरिकल सेल इज या कंडक्टर्स 12 सेंटीमीटर आर इक्वल टू 12 सेंटीमीटर कन्वर्ट सेंटीमीटर इंटू मीटर 12 इंटू में 10 की पावर माइनस 2 मीटर एंड चार्ज ऑन द स्फेरिकल कंडक्टर क्यू इक्वल टू 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 7 कूलम. नाउ स्टेटमेंट इज क्लियर बाय द डायग्राम्स. दिस इज द स्फेरिकल कंडक्टर ऑफ रेडियस इज 12 सेंटीमीटर एंड चार्ज इज दिस इज 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस कूलम यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ऑन द सरफेस. What is the field inside the sphere? You know that field inside the sphere E always zero. First point is clear. Point A inside the sphere. Inside the sphere E equal to zero. First calculations is complete. E equal to zero because discuss this point in the 1B video. कि अगर कोई भी स्फेरिकल कंडक्टर है अगर उसके अंदर आपको फील्ड पूछ जाए कि फील्ड की वैल्यू क्या होगी ऑलवेज जीरो होगी ये इक्वल टू जीरो. नेक्स्ट पॉइंट बी आउटसाइड द स्फीयर, आउटसाइड द स्फीयर दिस द स्फीयर एंड दिस स्फीयर कवरिंग ए गॉसियन सरफेस. दिस इज गॉसियन सरफेस मीन्स द वैल्यू ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड इज same at every point on the surface. Outside the sphere is where electric field E equal to 1 upon 4 pi epsilon naught q upon r square. Q upon r square. Now solve this problem. 1 upon 4 pi epsilon naught is also 9 into 10 ki power 9. Charge is 1.6 into 10 ki power minus 7. Where r square. R square is 12 into 10 की पावर माइनस 2 का स्क्वायर, where E equal to 9 into multiplied 1.6 9 6 16 9 जा 54 5 9 1 जा 9 और 5 14 14.4 into 10 की पावर 2, 9 में 7 गया 2 अपॉन 12 का स्क्वायर इज 144 इंटू में 10 की पावर माइनस 4 1 पॉइंट डिमिनिश आल्सो तो वेयर ई इक्वल टू 144 अपॉन में 144 इंटू में 10 की पावर माइनस 4 इंटू में 10 की पावर 2 दिस इज 14 इज कैंसिल आउट. नाउ सॉल्व दिस प्रॉब्लम. This is 10 की पावर माइनस 4. चेंज इन न्यूमरेटर्स इज ऑल्सो 10 पावर 6. वेयर ई इक्वल टू 10 की पावर 2 इंटू में 10 की पावर 4 एंड 10 की पावर माइनस 1. वेयर ई इक्वल टू 4 टू 6, 6 में से 1 गया तो 5, 10 की पावर 5 न्यूटन पर कूलम. दिस इज द इलेक्ट्रिक फील्ड आउटसाइड द स्फीयर. नाउ कैलकुलेट द थर्ड पार्ट सी पार्ट एट ए पॉइंट 18 सेंटीमीटर फ्रॉम द सेंटर ऑफ द स्फीयर. सी पार्ट है इफ आर इक्वल टू 18 सेंटीमीटर वेयर यस आर 18 इंटू में 10 की पावर माइनस 2 मीटर नेक्स्ट इलेक्ट्रिक फील्ड इज आल्सो 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू अपॉन में आर स्क्वायर आर डैश सपोज
आर डैश स्क्वायर इक्वल टू 9 इंटू में 10 की पावर 9 वेयर 1.6 इंटू में 10 की पावर माइनस 7 अपॉन 80 इंटू में 10 की पावर माइनस 2 का होल स्क्वायर सेम एज इक्वल टू 14.4 इंटू में 10 की पावर 2 अपॉन में 18 इंटू में 18 2 टाइम्स मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस के 4 नाउ कैलकुलेट दिस वैल्यू इज मल्टीप्लाई सॉल्व स्पेस कम है इसलिए मैं डायरेक्टली सॉल्व करके देता हूं इसको तो कंप्लीटली 4.4 इंटू में 4.4 मल्टीप्लाई बाई 10 की पावर 4 न्यूटन पर कूलाम 10 की पावर 4 न्यूटन पर कूलाम कैंसिल करोगे सॉल्व करने के बाद ये वैल्यू जाएगी इसकी इक्वल टू 4.4 इंटू में 10 की पावर 4 न्यूटन पर कूलाम दिस इज द न्यूमेरिकल इज रिलेटेड फॉर द इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी फॉर ए स्फेरिकल कंडक्टर पॉइंट फर्स्ट नोटेड इनसाइड द कंडक्टर इनसाइड द स्फीयर एंड आउटसाइड द स्फीयर एंड इज सेंट एट ए पॉइंट 80 सेंटीमीटर फ्रॉम द सेंटर ऑफ द स्फीयर प्लीज नोट डाउन दिस न्यूमेरिकल्स प्रेस द बेल आइकन एंड सब्सक्राइब द चैनल्स थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो